हेलो फ्रेंड्स। तो आज हम गिफ्ट की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलो अनबॉक्स करते हैं। ओ भाई यार एक रिमोट कंट्रोल रान की गाड़ी आ रही है लेकिन इसके पीछे से ऐसे इसको खोलना होता है। ऐसे खुलेगा और फिर ये आराम से बहुत हार्ड हो गया। तो देखो फ्रेंड्स, ये बाल कर गई और कितना अच्छा लग रहा है। कार देखो कितनी ऐसे न्यू वो वाली लग रही है ना, बहुत जैसे हीरो वाली होती है। कितनी अच्छी लग रही है। देखो रेड कलर की है, लैम्बोर्गिनी लग रही है। दौड़ निकलो अरे तो फ्रेंड्स, अभी के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब बेल आइकन को हमेशा रखना और अभी के लिए बाय बाय।